हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप लोग व्हाट्सअप से वीडियो कॉलिंग करते हैं, बिजनेस व्हाट्सअप से वीडियो कॉलिंग करते हैं बट आपको आवाज़ नहीं आती है, तो कैसे आप लोग यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। ओके, आपको जाना है आपके मोबाइल की सेटिंग्स में, देन आपको क्लिक करना होगा ऐप्स पे। अब देखिए, व्हाट्सअप यूज़ करें या फिर बिजनेस व्हाट्सअप यूज़ करें, दोनों में सेम ही ट्रिक काम करेगी। ओके, अब यहाँ पे ऐप्स में जाने के बाद हमें सर्च कर लेना होगा व्हाट्सअप। अगर आपको व्हाट्सअप में प्रॉब्लम है तो व्हाट्सअप सर्च करें, व्हाट्सअप बिजनेस में प्रॉब्लम है तो व्हाट्सअप बिजनेस सर्च करें। ठीक है, सिंपल, हमें इस पर क्लिक करना है। उसके बाद हम क्लिक करेंगे परमिशंस पे। परमिशंस पे क्लिक करने के बाद आपको माइक्रोफोन की जो परमिशन रहती है उस पर क्लिक करना है, और आपका माइक्रोफोन का जो परमिशन रहता है वो आपका अलाउ रहना चाहिए। ठीक है, माइक्रोफोन का परमिशन आपको अलाउ करना है। उसके बाद आपको अपना गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना होगा व्हाट्सअप। व्हाट्सअप पे क्लिक करें, व्हाट्सअप में अपडेट अवेलेबल होगा तो अपडेट करें, और अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करें। ठीक है, सिंपल, आपको यह मेथड का यूज़ करना है, देन डेफिनेटली आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ओके, टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।